तो भाई आपका चलते चलते आ चुका है जी, बिल्कुल पहाड़ के ऊपर। काफ़ी ठंडक है और यहाँ पे कुछ इस किस्म की ये एनक्रेविंग हुई हुई है। ये जो है ये पहले जहाँ पे ये आबादी रहती थी, यहाँ पे 2 से 3 हज़ार साल कबल, एज़ पर टूर गाइड हमारे जो है उन्होंने बताया है। तो ये उस टाइम की सारी जो है यहाँ पे सकाफत है, उस टाइम की जो है वो तारीख है जो कि हिस्ट्री से भरी पड़ी है। पहुंच चुके हैं जी गोबस्तान। तो अभी यहाँ से टिकट जो है वो परचेज़ करनी पड़ेगी। चलिए टिकट लेते हैं। बाहर लिखी है उसी। टिकट जो है जी वो परचेज़ कर ली है 2 पर्सनस के लिए। उन्होंने लिए हमसे 20 मनास और गाड़ी जो है इसके साथ डील डन हुई थी 100 की, यहाँ पे आने की भी और वापस भी इसने छोड़ना है 100 मनास। तो और ये गोबस्तान म्यूज़ियम, तो म्यूज़ियम है। म्यूज़ियम बाहर से तो छोटा सा ही लग रहा है। तो टिकट पे जो रिसेप्शनिस्ट थी उसने बताया है कि इसकी जो टाइमिंग्स है वो अप टू 5 o'clock है। तो पहले आप इसको विज़िट कर लें, तो उसके बाद बाहर ये जो ऊपर साइड में ये पहाड़ी एरिया है ना, इसमें बहुत मज़े की ज़बरदस्त सी चीज़ें हैं। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, आपको बड़ा मज़ा आएगा। दाखिल हो चुका हूँ जी मैं नेशनल म्यूज़ियम में, और ये एक वर्ल्ड ग्लोब सा बना हुआ है, इससे गुज़र के आगे चलते हैं। एंट्री हो चुकी है जी म्यूज़ियम में। तो लेट्स सी देखते हैं क्या क्या है। ओह अमेजिंग। ये इन्होंने अपने कुछ एनिमल्स की जो है वो लगाई हुई है, और स्पेशली मैं आपको दिखाता चलूँ ये वुल्फ, क्या ही बात है इसकी। और ये रही लोमड़ियाँ और ये इन्होंने यहाँ पे इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हाँ ये इंग्लिश में है। चलें जी बढ़ते हैं अंदर की जानिब। आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरी गोबस्तान, क्या ही बात है जी, क्या ही बात है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये प्योर आज़रबाईजानी भाई साहब हैं जी। ट्रैवलिंग थ्रू टाइम। ये कुछ इन्होंने अपने पुराने नवादराती बर्तन जो हैं वो मेरे ख्याल से यहाँ पे रखे हुए हैं। ज्वेलरी है।
ये क्या है जी? ये चीज़ें मेरी तो दोस्तों समझ से बाहर है। ये वर्ल्ड का ग्लोब बना हुआ है और यहाँ पे जो है इस जगह पर भी हिस्ट्री से मुतल्लिक जो है ना ये सारी चीज़ें शो की गई हैं। और ये हिस्ट्री ओनली यहाँ पे इस ग्लोब में ओनली अज़रबैजान की नहीं है। ये देखें जैसे ये अभी अल्जीरिया की शो हो रही है और उसके अलावा हिंदुस्तान की भी मैंने देखी है पहले। लाइक इट्स अ वर्ल्ड ग्लोब। अभी देखे जनाब ये स्टेयर्स डाउन जा रही हैं तो नीचे भी है क्योंकि ऊपर तो जो है वो बिल्कुल एक लिमिटेड सा एरिया था। चेक करो जी केड़े दौर दा पत्थर है। A stone with the petroglyph of a Berzor's goat from an Azaga cave.
Persian, eh? Although it's not give me money, it's you walking. Yes. Or maybe they have car, they stop there and... No, why you give me? No. You inside, you relax. Why is it? Yes, You give me money, why? exactly. Is half money? Okay, car. You stop, little bit stop. थोड़ी देर के लिए गाड़ी रुकवाई है जी ऊपर जाते हुए, ताकि आप भाइयों के लिए जो है ना वो गाड़ी से उतर के एक वीडियो बना सकें। ये काफ़ी जो है पुराने पत्थर जो हैं वो नज़र आ रहे हैं यहाँ पे ना, और जितने भी पत्थर हैं वो ऊपर तक, ये शायद वोल्केनो की वजह से पहाड़ टूटा था या क्या था, तोड़ फोड़ के शिकार है। तो भाई बता रहे हैं जी कैस्पियन सी था पहले सारी जगह पे, फिर वो जो है ना यहाँ से मूव होता चला गया उस तरफ। पहले ये जितनी जो चट्टानें हैं ना ये सब कैस्पियन सी का हिस्सा थी। अभी है जी वॉकिंग टाइम, तो लेट्स सी देखते हैं कितनी हाइट है और जाते हैं ऊपर। पत्थर जो हैं ये शायद जब पहले यहाँ पे पानी रहा होगा ना, भाई बता रहे थे कैप्सियन सी है था यहाँ पे पहले, तो उस टाइम पानी की वजह से ये ऐसे हुए होंगे, और मे भी कोई साल्टी या केमिकल रिएक्शंस भी रहे होंगे। बहरहाल मुझे इस बारे में डिटेल्स तो नहीं पता, ये है कि मैं आपको दिखा सकता हूँ। ठीक है, इंशाल्लाह उम्मीद है कि जो दोस्त इसमें इंटरेस्टेड हैं, जिनको शौक़ है, उनको जो है वो ये सारी पता होगी इसके बारे में। तो अभी चल रही है जी हाइकिंग, तो हाइकिंग करते हुए जो है वो एक्सप्लोर करते हैं सारा कुछ। ये एंक्रेविंग हुई हुई है ना यहाँ पे दीवारों के ऊपर। दिस इज बिफोर द पीपल हु वर लिविंग हियर, they make this one. Yeah. You same people you museum you see? Museum, yeah. Same that one. Yes. But it means it was people before here. They are living. Yes. It was city before. Yes. Yes, yes. That's right. Yes. Yes. जितनी ये तस्वीरें बड़ी हैं ना वो थला है। ये देखिए ना उस टाइम का 31 लिखा हुआ है। ये देखें जी उस टाइम किसी ने एंक्रेविंग करके जो है वो 31 लिखा हुआ है। ये नेशनल म्यूज़ियम है बेसिकली इनका, और ये रहा तंग से रास्ता। Here's good pictures. I mean good pictures. Yeah. Give me your telephone. I have little YouTube channel, eh? Huh? I have little YouTube channel. Yes. But this one, I'm not earning anything. It's good, huh? I'm not earning money, only for like my memory. Yeah. When I will be old, Yes. like 50, I will see, I was in Dubai, I go to Baku like this, Yes. to memorize. Yes. Inshallah, you come in. I'm give me number telephone. Give me maybe you Arab come in. It's Pakistani. It's Indian. इंशाल्लाह इंशाल्लाह। टाइम हमारे पास दोस्तों कम है। भाई जो हैं वो बड़े फ्रेंडली हैं, तो ये देखें ये सामने भी कुछ है, क्योंकि इस सब को कवर करके हमने जो है वो फिर एक और लोकेशन पे जाना है।
सो जल्दी जल्दी से मैं जो है वो आपके लिए वीडियो शूट आउट कर रहा हूँ। रेलिंग इन्होंने बनाई हुई है जस्ट ये लकड़ी के जो हैं ये टैग्स लगा के, और बीच में रस्सी बांधी हुई है। तो ये है जी इनकी हैंड रेल। असल वीडियो बनाने का मज़ा आएगा जब मैं यहाँ से वापस उतरूँगा ना, तो वो स्पॉट्स आपके लिए बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड होंगे। बिल्कुल ये सामने जो नीचे का एरिया है ये पहले पूरा सी था, जो कि अभी यहाँ से तकरीबन देखने में जो है वो मुझे तो शिप्स वगैरह नज़र आ रहे हैं। मे बी अराउंड 2 किलोमीटर्स होगा। तो भाई आपका चलते चलते आ चुका है जी बिल्कुल पहाड़ के ऊपर। काफ़ी ठंडक है और यहाँ पे कुछ इस किस्म की ये एनक्रेविंग हुई है। ये जो है ये पहले जहाँ पे ये आबादी रहती थी यहाँ पे 2 से 3 हज़ार साल कबल, एज़ पर टूर गाइड हमारे जो है उन्होंने बताया है। तो ये उस टाइम की सारी जो है यहाँ पे सकाफत है, उसके टाइम की जो है वो तारीख है जो कि हिस्ट्री से भरी पड़ी है। इस प्लेस पर हो। हाँ प्लेस वेरी Human and animal carvings as well as fragment of images were recorded on the rock. Where is that? Okay, there are the animals. You see here? See? No, it's blue. What's this? ये देखते हैं जी क्या है। ये तो घूम रहा है गाइस। आई थिंक इसके अंदर टेलीस्कोप लगी हुई है, लेकिन अभी वो ऑपरेट कैसे होती है ये देखिए ना। ये इसके अंदर जो है ना भी मेरी फ़ोन की जो है वो छवि आ रही है, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है इसके अंदर टेलीस्कोप है। Yes, you rain and you Gurban. It's This goat. yes, Goat. Gurban is goal. Is you here? Qurbani. Qurbani. Yes, yes. So rain, no rain, or too much. माशाल्लाह माशाल्लाह। और भाई बता रहे हैं जी यहाँ पे जो है ना, जब पहले ज़माने से बारिश नहीं होती थी तो बारिश की दुआ के लिए यहाँ पे बैठ के इन चट्टानों पे पत्थरों पे जो यहाँ के मुस्लिम हैं वो दुआ करते थे, और यहाँ पे फिर जो है ज़बिया करते थे जानवरों की, बकरियों वगैरह की जो है वो कुर्बानी देते थे। गाइस बहुत ही प्यारा सीन है। अभी हम वापस जा रहे हैं नीचे की तरफ। गोबस्तान से वापस आते हुए जो भाई हैं हमारे साथ कार वाले, उन्होंने यहाँ पे गाड़ी थोड़ी देर खड़ी की है। एक मस्जिद है तो कहते हैं जी कि आप मस्जिद को विज़िट कर लें, अभी आपके पास टाइम काफ़ी है।
तो लेट्स सी, देखते हैं। He's walking. My wife is hemşire. Is Persian. No doctor. Nurse. Yes. Nurse. Yes. China coming, China tumors. But mashallah, you have skill, you have talent. See, people have skill, will never problem for to eat, to earn money. Yes. People no skill, problem. Yes, brother. Me, I know this work from here, but by hand I didn't do. Understand? You understand? Yes, yes. जी हाँ, तो बाकू की चमचमाती सड़कों से गुजरते हुए राइट नो हम पहुँच चुके हैं उसके मज़ाफ़ात में, जो कि ये भाई बता रहे हैं कि विलेज है। और अभी देखते हैं, यहाँ पे ही खाना खाएंगे। और अभी ये रास्ता जा रहा है फायर टेंपल की तरफ। राइट नो पहुँच चुके हैं गाइस फायर टेंपल में, लेकिन जैसा कि वो उन्होंने पहले ही हमें बताया था कि शायद हमारे पहुँचते वक्त तक जो है वो क्लोज़ हो जाएगा, तो वो अभी क्लोज़ हो गया है। जस्ट ओनली जो है वो आपका इसका जो बैरूनी मनाज़र हैं वो आपको दिखा देते हैं। जी तो दोस्तों, ये यहाँ से टिकट मिलता है। ये जैसे पाकिस्तान में मतलब सराय बने हुए होते हैं ना, जिसको सराय कहते हैं, कि जब मुसाफिर पहले वक्तों में आते थे और यहाँ पे रुकते थे, तो बस ये वही चीज़ है। लेकिन इसके सामने ये जो एक्चुअली फायर टेंपल इधर है, जैसा कि हमें भाई ने इंफॉर्मेशन दी है, बताया है, यही फायर टेंपल है। और उसके अंदर जो है वो कुछ फायर वगैरह जो है वो ऐसे निकलती है। तो अभी तो ये क्लोज़ हो गया, इसकी टिकट भी होती है, और ना ही हमारे पास वक्त है कि हम मज़ीद यहाँ पे स्टे करें। मतलब मेन चीज़ ये है कि क्लोज़ हो गया, अदरवाइज़ हम लाजमी यहाँ पे जाते और आपको दिखाते कि वो फायर वगैरह के क्या सीन है, कैसे निकलती है। तो बस अभी चलते हैं यहाँ से वापस, खाना खाएँगे और खाना खा के सीधे चलेंगे एयरपोर्ट पर। एक्चुअली फ़्लाइट थी जी 9:45 की और डिले हो चुकी थी। अभी ये जो है वो 12:41 शो कर रहे हैं। सो होपफुली इसी टाइम पे हो, अल्लाह करे। राइट नाउ तो अभी यहाँ पे पहुँचे हैं, एक हट है, यहाँ पे खाना खाएंगे, फिर उसके बाद देखते हैं।
ये मेन्यू है जी आज़रबाईजानी लैंग्वेज में, तो हमें तो समझ नहीं आ रही थी। जो हमारे ड्राइवर हैं टैक्सी ड्राइवर माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे हैं, जिनसे कैब ली हुई है, तो अभी वो आए, उनको बोला है कि ट्रांसलेट करके दें, इनको भी ट्रांसलेशन नहीं आती थी। चिकन कबाब। चलो मुकर्रर। खाना हो चुका है जी कंप्लीट, माशाल्लाह से अच्छा रहा आज का डिनर। ये जहाँ पे हमने खाना खाया है ना, बेसिकली ये इनका विलेज एरिया है, तो विलेज एरिया में आप देख लें कि कितनी सफाई है। एक चीज़ जो मुझे नज़र आई है कि ट्रैफिक तो यहाँ पे भी मतलब थोड़ी ड्राइविंग वगैरह जो है ना वो बहुत स्मूथ नहीं है इन साइड एरियाज़ में, सिटी में तो है, लेकिन सफाई हर तरफ है। Maybe come in. Prime Minister, yes. You Prime Minister, maybe Yes, not Prime yes. Minister. Maybe That's why I'm making the Sometime video. you come in. Ah, Yeah. yes. Maybe today, maybe tomorrow. Yes, yes, yes. Ah. ये बिलबोर्ड पे Maybe लगा हुआ come था in, जी, King. या बिलबोर्ड पे लगे हुई थी पिक्चर जो है वो आज़रबाईजान के फ्लैग के साथ साथ यूए की फ्लैग की। More cheap. ये है जी एयरपोर्ट का जो है वो एंट्री पॉइंट है। Terminal 2 only. यस, नो प्रॉब्लम। जी तो फिर सोने का मन तो कर रहा है, नींद आई हुई है, लेकिन सो भी नहीं सकते। एक्चुअली फ़्लाइट हमारी जो है वो अगेन 1 घंटे के लिए डिले हो गई है। अभी वो है 1:40 पे, सुबह के 1:40। तो थकावट फील हो रही थी। अभी यहाँ पे ज़रा लेट गया हूँ, लेकिन बात ये है कि नींद आ नहीं रही। तो अभी 1.5 घंटा बाकी है, लेट्स सी, देखते हैं। हाउ फॉर गुड।